हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ खांसी और बलगम का करे जड़ से सफाया। इसकी एक ऐसी औषधि जो आपकी इस प्रॉब्लम को खत्म कर देगी। खांसी और बलगम का करे जड़ से सफाया और इस औषधि के से द नेचुरल फूड टू रिमूव कॉफ एंड फिलगम फ्रॉम योर लंग। खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, बल्कि आने वाले रोगों का एक लक्षण है। खांसी यदि लगातार बनी रहे तो बहुत सारे रोग पैदा कर देती है, जिनमें टीबी और दमा जैसी बीमारियां शामिल होती हैं। तो दोस्तों, खांसी दो प्रकार की होती है। पहली होती है सूखी खांसी, दूसरी होती है कफ वाली खांसी। खांसी होने का प्रमुख कारण है जुकाम, कोल्ड होना। यदि आपके गले और छाती में कुछ जमा हुआ सा महसूस हो रहा है और सांस लेने में भी तकलीफ है या लगातार छींकें आ रही हैं, ये सारे लक्षणों से पता चलता है कि बलगम जमा हुआ है। इसके साथ नाक का लगातार बहना या बुखार आना भी इस समस्या के प्रमुख लक्षणों में शामिल है। बलगम होने से वैसे तो कोई परेशानी नहीं होती, परंतु यदि ये लंबे वक्त तक रहे तो ये आपको प्रॉब्लम दे सकती है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ जिससे आप अपनी छाती के अंदर जमा हुआ बलगम और खांसी से जुड़ी प्रॉब्लम बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो अब आपको खांसी के लिए ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस खांसी को भगाने वाली औषधि को बनाने के लिए जिस सामग्री की आवश्यकता है मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। सामग्री है 1 किलो गाजर लें, 7 से 8 चम्मच शहद लें। औषधि को हम कैसे तैयार कर सकते हैं? दोस्तों, हम औषधि को तैयार करना बिल्कुल ही आसान है। सबसे पहले आप गाजरों को लेकर और उनको अच्छी तरह से साफ कर लीजिए, फिर उनके टुकड़ों में काट लें और अब इन गाजरों के टुकड़ों को पानी में डालकर उबाल लीजिए। यह उबाल कर बहुत मुलायम हो जाएंगी। आपने जिस पानी में गाजरों को उबाला है उस पानी को फेंकना नहीं है। अब गाजरों को पानी से निकालकर ब्लेंडर में डालकर अच्छी तरह से ब्लेंड कर लीजिए। दोस्तों, अब इस पानी को लें जिसमें आपने गाजरों को उबाला था और इसमें शहद को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें ब्लेंडर हुआ गाजर को डालकर अच्छी तरह से मिक्स करें। अब जो मिश्रण बनकर तैयार हो गया है, इस मिश्रण को किसी ठंडी जगह पर रख दीजिए। हमें इसे यूज़ कैसे करना है? दोस्तों, हर रोज़ 4 से 5 की मात्रा में इस मिश्रण का सेवन करना है। दोस्तों, आपको कुछ ही दिनों में फ़र्क दिखने शुरू हो जाएगा और खांसी हो या छाती की बलगम बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, आप इस जानकारी को अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर पहुंचाएं ताकि अगर उनको भी प्रॉब्लम है खांसी की या बलगम की, या बहुत पुरानी खांसी और बलगम है, इस औषधि से वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, उनको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी नई अपलोड की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। थैंक यू सो मच। बाय बाय, टेक केयर।